रामबन टू चेनाब ब्रिज अपडेट। रामबन टू चेनाब ब्रिज, ये देखें मूव कर रहे हैं हम चेनाब ब्रिज की तरफ। थोड़ा ऑन कर लेते हैं एसी, क्योंकि हीटिंग इश्यूज बहुत ज़्यादा आ रहे हैं फ़ोन में। तो एसी मैंने ऑन कर लिया, थोड़ी कूल डाउन हो जाएगा, थोड़ा कूल हो जाएगा। तो शीशा ऑफ कर लेते हैं, शीशा ऑफ कर लेते हैं। यहाँ पे गर्मी बहुत ज़्यादा, अभी मार्च का महीना चल रहा है और गर्मी शुरू हो चुकी है इतनी ज़्यादा। तो आगे आगे क्या होगा तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं गर्मी किस हिसाब की पड़ने वाली है। ये मैं थोड़ा एसी ऑन कर लेते हैं फ्रंट में। ये निकल गए हम आगे चेनाब ब्रिज की तरफ। मोबाइल हीटिंग इश्यूज फिर से आने लगे थे मैंने, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है फ़ोन में। तो जा रहे हैं हम, निकल रहे हैं अब यहाँ से, ऐसे निकल जाते हैं। अमेजिंग यार, ये देखें ये सबसे ख़तरनाक जगह जहाँ से स्लाइड आती है बारिश में, क्योंकि ये मिट्टी बिल्कुल लूज़ है, मिट्टी कटिंग हो के ये मिट्टी ऊपर से आ गई है। तो अभी क्लियरेंस का काम अभी हो नहीं रहा है यहाँ पे। अगर जब ये क्लियरेंस हो जाएगी तो फिर कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। यहाँ पे देखिए काफ़ी ज़्यादा मिट्टी, और ये देखिए पूरी एक लाइन से पूरी मिट्टी से भरी हुई है। सिर्फ एक ही लाइन है गाड़ी चलने के लिए फ़िलहाल एक ही लाइन से चलनी है गाड़ियाँ यहाँ पे। दूसरी लाइन अभी क्लियरेंस होगी फिर जाके। ये देखिए पूरा ये तकरीबन 500-600 मीटर का एरिया जो बिल्कुल स्लाइड से ढका हुआ है। और ये देखें बहुत मुश्किल से 2 गाड़ियाँ यहाँ से चल पाती हैं, पीछे तो बिल्कुल काम है रोड। ये देखें काफ़ी ज़्यादा गाड़ियाँ आ रही हैं और जम्मू वाली साइड। तो हम मूव कर रहे हैं वापस जम्मू वाली साइड, ये श्रीनगर की साइड जा रही हैं गाड़ियाँ बहुत ज़्यादा। तो निकल रहे हैं हम आहिस्ता आहिस्ता। ये देखेगा ये ब्रिज यहाँ पे, ये है ब्रिज। अभी वीडियो तो चल रही है, अभी प्रॉब्लम नहीं आ रही है फ़ोन पे। अभी एसी भी ऑन रखा है मैंने और तभी ये थोड़ा चल रहा है। तो ये देखिए गाइस, ये देखिए कितना यहाँ पे, ये देखिए कितना डेंजर। ओहो मिट्टी और धूल। ये देखिए गाइस मूव कर रहे हैं हम। नीचे वाली लाइन भी यहाँ बनी हुई है, बट अभी वहाँ से काम चल रहा है ब्रिज वगैरह का। तो ये देखें गाइस अमेजिंग व्यू। थोड़ा मूव कर लेते हैं कैमरा ताकि दोनों आपको लाइन नज़र आ सके। नीचे वाली लाइन है दूसरी लाइन, हम जा रहे हैं ऊपर वाली लाइन से। नीचे वाली अभी कुछ काम पेंडिंग है तो बंद रखी गई है फिलहाल। तो हीटिंग इश्यूज मेरे दोनों फ़ोन्स में आ रहे हैं। तो 32 डिग्री हो चुका है इनसाइड टेम्परेचर इस वक्त, तो तभी हो रही है प्रॉब्लम। अभी फ्यूल फिल कराएंगे थोड़ा सा यहाँ से, तो पेट्रोल पंप पे थोड़ा फ्यूल फिल करवा लेते हैं, फिर मूव करेंगे आगे। देखें रश नहीं होना चाहिए इस पेट्रोल पंप पे, रश भी काफ़ी ज़्यादा होता है। तो इधर लगा लेते हैं, गाड़ी आ रही है काफ़ी ज़्यादा। चलते हैं सीधा पेट्रोल पंप पे, पेट्रोल फिल करवा लेते हैं, फिर चलते हैं आगे। यहाँ काफ़ी ज़्यादा रश रहता है पेट्रोल का, तो प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा आई तो फ्यूल को फिल कराना।
यहाँ पे है ज़्यादा रश, पेट्रोल फिल नहीं किया, मैं ऐसे ही जा रहा हूँ। अब ज़्यादा रश रहता है यहाँ पे, तो पेट्रोल मतलब गाड़ी को यहाँ पे 10 मिनट लगा लेते हैं पेट्रोल फिल करवाने का, टाइम काफ़ी वेस्ट होता है। जब भी आते हैं यही प्रॉब्लम रहती है यहाँ पे। तो अब चलते हैं वापस, है मेरे पास पेट्रोल फिल, मॉर्निंग में करा लेंगे बटों से। तो जा रहे हैं हम अब करोल वाली साइड, चेनाब ब्रिज वाली साइड। ये देखें दोनों लाइन्स बनी हुई हैं, फिलहाल नीचे से चल रही हैं गाड़ियाँ, ऊपर से कुछ काम पेंडिंग है और ये ब्रिज के पास पहुँचने वाले हैं हम। ये देखें करोल ब्रिज, देखते हैं रेडी हुआ कि नहीं। लास्ट टाइम भी वीडियो हमने दिखाई थी, यहाँ पे मिट्टी काफ़ी ज़्यादा उठ रही है, एसी ऑन अभी नहीं करेंगे। और ये देखें कितना काम पेंडिंग है, ऊपर से भी आ रही है गाड़ियाँ, नीचे भी जा रही है, बहुत क्या हो रहा है। अभी थोड़ा सा पेंडिंग है काम, कनेक्टिविटी बना रहे हैं, हो जाएगा ये भी कंप्लीट। मुझे लगता है जल्दी कंप्लीट होने वाला है ये, ज़्यादा टाइम लगने वाला नहीं है अब। तो वो देखें ट्रक यार्ड राइट साइड में कितना ज़्यादा बढ़िया बनाया गया है पार्किंग के लिए। निकल रहे हैं हम अब आगे, करोल पहुँचे हम। वाह व्यू देखें आप, क्या मस्त व्यू आ रहा है। ये देखें क्या मस्त व्यू आ रहा है यहाँ से। अभी थोड़ा हीटर ऑन कर लेते हैं, हीटर नहीं तो ये एसी हीटिंग इशूज़ आ जाएंगे, फोन बंद हो जाएगा, इसलिए मैं पहले थोड़ा एसी ऑन। वाह यहाँ से व्यू मस्त आ रहा है यार। ये देखें यहाँ भी बनाया गया है वो पैसेंजर शेड वगैरह, वॉशरूम, यहाँ पे फूड वगैरह भी अवेलेबल है, काफ़ी बढ़िया। हाईवे नेस्ट मीनिंग हर जगह जगह बनाए गए हैं, कमाल की चीज़ बनाई गई है। जितना अप्रिशिएट किया जाए उतना काम है, ये चीज़ ज़बरदस्त, काफ़ी पसंद आई मुझे। पैसेंजर शेड्स बने हैं, बारिश आ जाती है तो पैसेंजर वहाँ पे जो है कभी ट्रैफिक जैम हो जाता है, काफ़ी मतलब बैठ के एंजॉय कर सकते हैं वहाँ। और फूड वगैरह फास्ट फूड मिलेगा वहाँ पे, और वॉशरूम वगैरह भी होंगे। काफ़ी बढ़िया चीज़ लगी मुझे, काफ़ी ज़्यादा बनाए गए हैं ये। एक नाशरी में, एक यहाँ पे है, हर 10 किलोमीटर के डिस्टेंस पे मुझे लग रहा है ये। एक तो नाशरी पे है सड़क से कोई 1 किलोमीटर इस साइड, फिर यहाँ पे भी है चंद्रकोट में, अभी तो बना नहीं, शायद वहाँ भी बने। मैं तो रिक्वेस्ट करूँगा एक चंद्रकोट में भी बना लें ज़रूर से। ये जो बनाया जा रहा है हाईवे पे, वो एक हमारे चंद्रकोट में भी हो तो काफ़ी बढ़िया हो जाएगा। तो देखते हैं, आई होप। चेनाब ब्रिज के पास पहुंचने वाले हैं गाइस हम। ये देखें गाइस चेनाब ब्रिज, ये ज़बरदस्त चेनाब ब्रिज का व्यू। ये देखें चेनाब ब्रिज, कितना काम हुआ है, कितना पेंडिंग है, सारी डिटेल इस वीडियो में दिखेगी आपको। ये देखें यहाँ से यहाँ तक काफ़ी स्लो चल रहा है काम, ज़्यादा प्रोग्रेस नहीं दिख रही है। ये देखें बीच वाला एरिया पेंडिंग, 50% भी नहीं हुआ अभी, तकरीबन 40% तक हुआ है। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो करते वीडियो को